दही स्नैक्स रेसिपी बहुत इजी है। ये एक झटपट स्नैक है। इन्हें बनाने में सिर्फ 10 से 15 मिनट ही लगते हैं। दही स्नैक्स रेसिपी के लिए ये सारी सामग्री इकट्ठी कर लें। दही स्नैक्स बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में 150 ग्राम दही डालें। इसे हम थोड़ा फेंट कर क्रीमी कर लेंगे। इसमें डालें 1 चम्मच सूजी, चॉप किए हुए 6 से 7 कड़ी पत्ते, चॉप किए हुए 6 से 7 पुदीना पत्ते, 1 बारीक काटी हुई हरी मिर्ची, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक डालकर इन सभी को अच्छे से मिला लें। अब इसमें 4 चम्मच मैदा डालकर मिला दें। अगर सूजी ना हो तो आप चावल के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप मैदा ना इस्तेमाल करना चाहें तो आप गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्सचर को थोड़ा पतला करने के लिए हम दही की कटोरी में हल्का पानी डालकर मिला रहे हैं। अब लास्ट में हम इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालकर मिला रहे हैं ताकि ये दही स्नैक्स थोड़े स्पॉन्जी से बनकर तैयार हों। अगर बेकिंग पाउडर ना हो तो आप इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दही स्नैक्स बनाने के लिए एकदम परफेक्ट मिक्सचर बनकर तैयार है। अब हमें इन्हें फ्राई करना है, जिसके लिए एक गरम पैन में थोड़ा कुकिंग ऑयल डालें। तेल गरम हो जाने पर इस तरह हाथों से दही का मिक्सचर गरम तेल में डालते हुए फ्राई कर लें। इन्हें ज्यादा फैलाकर ना रखें ताकि ये जितना हो सके गोल बनकर तैयार हो। थोड़े पक जाने पर हम इन्हें पलटकर दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे। तकरीबन 3 मिनट मीडियम हाई गैस पर फ्राई करने पर जब इनका रंग गोल्डन ब्राउन सा नजर आने लगे तब ये बनकर तैयार है। इन्हें हम अब्सॉर्बिंग पेपर पर निकाल लेंगे ताकि इनका सारा एक्स्ट्रा ऑयल अब्सॉर्ब हो जाए। इन मजेदार और सॉफ्ट दही स्नैक्स को शाम की चाय में टमाटो केचप के साथ सर्व करें। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे दिया लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और रोज एक नई रेसिपी वीडियो देखने के लिए साथ दिए बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आप मेरी हर नई वीडियो जरूर देख पाएं। धन्यवाद।